जानवरों द्वारा जानवरों पर किए गए दो खतरनाक और जानलेवा हमले। नंबर 1, यहाँ पर ये शेर इस बेचारे भैंसे को दौड़ाता है और लास्ट में इस बेचारे भैंसे को शेर पकड़ लेता है। उसके बाद तीनों शेर मिलकर इस बेचारे भैंसे को चीने पाने में लग जाते हैं और लास्ट में इस बेचारे को मौत के घाट उतार देते हैं। नंबर 2, यहाँ पर ये जेबरा बड़े आराम से पानी से बाहर निकल रहा होता है, लेकिन अचानक से ये आदमखोर मगरमच्छ उसे देख लेता है। उसके बाद ये मगरमच्छ उस पर हमला कर उसे पानी में डुबो कर मार डालता है और बेचारे जेबरा को पूरा चबाकर खा जाता है।